Good morning, students. Yes, student, we have started the sound of vowel O. Today we will learn about vowels O. Yes, look and read. A B O K, book. A book. A S O A P, अ सोप. सोप क्या होता है? साबुन. अ सी O के, कुक. अ कुक. अ एच O के, हुक. अ हुक. अ बी ओ एन ई, अ बोन. अ एन ओ टी ई, अ नोट. अ आर ओ पी ई, अ रोप. रोप क्या होता है? रस्सी. अ रोप. अ आर ओ एस ई, अ रोज. रोज मीन क्या होता है? गुलाब. ओके स्टूडेंट्स, थैंक